जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो वीडियो के नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि मजालिस वजादारी की आने वाली हर नई वीडियो आप तक बरवक्त पहुँच सके। शुक्रिया। दुआए बराए हुज्जत खुदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا عينا حتى تسكنه ورزقك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وأجل فرجك يا رب الكريم آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا مولا بانیان مجلس دا جو صف ماتم بچھایا زہر دلال اپنی بارگاہ دے وچ قبول تے منظور فرما کافی حضرات تشریف فرماؤ آمین سارے مل کے آکھیا جی آمین آکھن دے نال دعاواں مستجاب ہوندیاں یا مولا جڑے جڑے مومن دل وچ نیک حاجات لے کے آئے زہر دا کریم بچڑا انہاں دیاں دعاواں پورا فرما یا مالک جڑے جڑے مومن بے اولاد اے صدقہ بی بی رباب دی جڑی جھولی دا واسطے میرے مالک انہاں نوں اولاد نرینا عطا فرما یا مالک جڑے جڑے مومن بیمار اے صدقہ جناب سجاد دی بیماری دا واسطے میرے مالک انہاں نوں شفا کلی عطا فرما یا مولا جڑے جڑے مومن بے گناہ قید چے صدقہ امام موسیٰ کاظم دی 14 سال قید دے واسطے میرے مالک انہاں نوں رہائی نصیب فرما مہکیر دی نوکری زاکرین دی پڑھائی عزاداراں دا پرسا تسا مومنین دا اس پاک مقدس دربار وچ ٹر آیا زہرا دا کریم بچڑا اپنی بارگاہ وچ قبول تے منظور فرما یا مولا ساڈے بار میں لال دا جلد در جلد ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات مل کے اچھی آواز دے نال پڑھو کافی حضرات تشریف فرماؤ بلند تر صلوات پڑھو اپنے اپنے گناہاں دی معافی واسطے بلند تر صلوات پڑھو بسم اللہ امام زمانہ دے ظہور و تاجیل واسطے اونچی آواز دے نال صلوات پڑھو نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ علی دا وی خالق اے علی دے خالق مالک دا نام بلند آواز دے نال چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ گھر بس دے رہن جا بس دے رہے ڈیرے بس دے رہن جتھے نبی اندے سردار نبی دا ذکر ہوندے اونچی آواز دے نال اعتراف کرے سنا رہے رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر ایویں بھائی جان پہلے بند تو لے کے آخری بند تک دوویں ہاتھ بلند کر کے جنن جنن دیاں دھڑکنیں چ محبت علی دیاں آبادیاں تعمیر دوویں ہاتھ بلند کر کے ختم قرآن دا ثواب حاصل کرو اونچی بولو ہائے غری بل نعرہ ہائے غری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلانت پاک سیدہ دا حق کھانا لیا تلانت سلواتی میں دی پڑھو جو سیدہ راضی ہوئے ارباب دانش موالیان حیدر کرار ارباب زیوکار پیجن زاکر بن کے حاضر نہیں ہویا کسے دا پتر تے کسے دا بیرا بن کے حاضر ہویا جڑے جوان بھی راہ بیٹھے ہو انہوں سبق سنا منہ تو جڑے میرے بزرگ بیٹھے ہو انہوں تو دعاوہ حاصل کرنی ہے اگر سبق چنگا سنا ماں تو وقت حوصلہ فضائی دا حق بن دے جو میرے لفظاں دنال سفر کر دیا سو انشاءاللہ تعالی عبادت ہی ہو ویسی
मजा भी आवे बेजन जनाब दी पेशियां च हाजिर हो के कायनात दे वारिस हुसैन दा जिक्र जमाने दे लजपाल हुसैन दा जिक्र या इंज क्यों ना आखा जहान च अदब ते रिज़क तकसीम करने वाले हुसैन दा जिक्र सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जहान च अदब ते रिज़क तकसीम करने वाले हुसैन दा जिक्र असूल दी नमाज समझ के अदा करना चाहना किबला मैं असूल दी ऐसी बा जमात नमाज अदा करना चाहना जिस नमाज दा पेश नमाज खुद हुसैन इब्ने अली सलामत रहो खुद हुसैन इब्ने अली अपनी नौकरी दी इब्तदा चाचू जी चंद सदरां तो करना चाहना कि ज़ात वाजब दे खलके हो जहान सहने आलम तवज्जो दा तालिबा ज़ात वाजब दे खलके हुए जहान सहने आलम भजन जन कदमंद थल्ले आई हुई मट्टी दी धूड़ अल्लाह दे पाक फरिश्तियां विच तकसीम कीती जावे उस लजपाल नू हुसैन इब्ने अली आदर जिंदगी होवे ओ सोने नू हुसैन इब्ने अली अहदन शाजी नहायत तवज्जो दा तालिबा उस लजपाल नू हुसैन इब्ने अली अहदन भजन चार सदरा जनाब दे ज़हन ज़हन तक भेज के जनाब दा मयारे समाज चेक कर लेने में किन्ना पढ़ना है तुसा मैनू किन्ना सुनना पहले बंदे तो लेके आखिरी बंदे तक नहायत तवज्जो दा तालिबा अपने आप नू बिल्कुल थोड़ा नहीं समझना तुसी लखा हजारा दी तादाद विच मेरे सामने मौजूद हो क्योंकि जेड़ा जिक्र है ना किसे मजमे दा मोहताज है ना किसे जाकर दा मोहताज है मेरे नाल बोलना है मेरे नाल सफर करदे आना है भजन पहले बंदे तो लेके आखिरी बंदे तक नहायत तवज्जो दा तालिबा दावत फिक्र दे रहे सर बुलंद करो नतीजा देव लगा भाईजान के शहीद होके जो दारे फना से उठता है सुभान अल्लाह बस बस इंशाल्लाह ताला थोड़ा थोड़ा मेरे नाल बोल दियो इबादत दे विच हिस्सा पौंदा रहे भाईजान शहीद होके जो दारे फना से उठता है नतीजा देव लगा सर बुलंद करे जे भाईजान शहीद होके जो दारे फना से उठता है और हुसैन पाक की माँ की दुआ से उठता है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा कंजूसी ना करा ते जरा समझा के पढ़ जावा भाईजान साढ़े बड़े बड़े सरमाया दुनिया शहीद कर दिता मसलन मोहसिन नकवी साहब शहीद हो गए अल्लामा नासिर अब्बास मुल्तान आले वो शहीद हो गए फाजल अली साहब दुनिया फानी तो पूछ कर गए भाई इन्होंने ना कोयटे दे विच बड़े सारे मौला हुसैन दे आजादार शहीद कर दिते शहीद करके ते इतराज कीता वेखे ना हुसैन हुसैन कर दें हुसैन दा मातम कर दें मर गए कब्र दी जगह नसीब नहीं हुई कफन नसीब नहीं होया उमे के भरा इतराज ना कर गल मेरी गौर दे नाल सुन ले जिहड़ियां चार सदरां मैं जनाब दे ज़हन दे तक भेजन लगा सर बुलंद करे जे आंदे कब्र दी जगह नसीब नहीं हुई कफन नसीब नहीं होया मर गए उमे के इतराज ना करके शहीद हो के जो दारे फना से उठता है हुसैन पाक की माँ की दुआ से उठता है मरे हुसैन के गम में कोई जमाने में जहां भी दफन करो करबला से उठता है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जहां भी दफन करो करबला से उठता है और नसब शरीफ जो थींदा है सिर्फ अली वाला चार सत्रह कसीदे दी सरहद तक गावा वक्त दी फुर्सत नहीं बड़ी जल्दी दे नाल अपनी नौकरी मुकम्मल करना चाहना भाई जान नसब शरीफ जो थींदा है सिर्फ अली वाला जो नेक नाम सडेंदा है सिर्फ अली वाला गल अली वाले दे नाल अली वाले सर बुलंद करे जे नतीजा देवन लगा भाई जान नसब शरीफ जो थींदा है सिर्फ अली वाला जो नेक नाम सडेंदा है सिर्फ अली वाला मेरे अली की पाक मोहब्बत का मौजज़ा देखो मरण के बाद भी जींदा है सिर्फ अली वाला सुभान अल्लाह जी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नसब शरीफ जो थींदा है सिर्फ अली वाला जो नेक नाम सडेंदा है सिर्फ अली वाला मेरे अली की पाक मोहब्बत गमो जजा देखो मरण के बाद भी जींदा है सिर्फ अली वाला।
एक मिल गए सलवात पढ़ो मैं नौकरी शुरू करा। तकलीफ ना समझो तो बुलंद तर सलवात पढ़ो। तबीयत है कोई एक दो कसीदे सुना लिए जी, तकलीफ ना समझो तो उच्ची आवाज नाल सलवात पढ़ो। मजलूमियत छलकती है नामे हुसैन से। बाबा जी नहायत तवज्जो दा तालिमा, बड़िया खूबसूरत छतरा जनाब दी झोली च खरात पावे लगा। मजलूमियत छलकती है नामे हुसैन से और लर्जी है कुल खुदाई कलामे हुसैन से। हाँ सलामत रहना, हाँ सलामत रहना, मैं मुतमईन हाँ, मैं मुतमईन हाँ। तुसी लखा हजारां दी तादाद च मेरे सामने मौजूद हो, इस जिक्र च तुसी नहीं अंबिया आए हुए हैं, आले मोहम्मद आए हुए हैं। मजलूमियत छलकती है नामे हुसैन से और लर्जी है कुल खुदाई कलामे हुसैन से। केड़े वेले दिरु भाई भाई जान हुसैन बादशाह दे घोड़े दी असा शबी बने ने आ। लोग साडे ते इतराज कर देन जो घोड़े दी पूजा कर देन, घोड़े दी पूजा कर देन बिद्दत है गुनाह है, घोड़े तो मदद मांग देन। ओ मैं की भिरा इतराज ना कर, मजलूमियत छलकती है नामे हुसैन से और लर्जी है कुल खुदाई कलामे हुसैन से। और वाजिब है इसलिए खुबदार पे ताजीम क्योंकि निस्बत है जुलजना को इमामे हुसैन से। सुभान अल्लाह, समझ आउंदी पई है, बोलना थोड़ा थोड़ा जिंदगी होवे, जिंदगी हो। मजलूमियत छलकती है नामे हुसैन से और लर्जी है कुल खुदाई कलामे हुसैन से। और वाजिब है इसलिए खुबदार पे तजीम क्योंकि निस्बत है जुलजना को इमामे हुसैन से। एक मिल के सलवात पढ़ लो ची आवाज ना। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلند الصلوات الحمد للمتقين سوني سلوى ثم سلام وسلام ولا أشرف मोहम्मद के जड़े हुसैन दे मातमी, मोहम्मद के घराने से वफादारी जरूरी है। जड़े हुसैन बादशाह आदमी बैठे बाबा जी थोड़ियां दुआवां दा तालिब बन के मिंबर इमाम हुसैन बादशाह दे आया, जड़े पाक शबीर दे आदमी बैठे हो इमाम हुसैन बादशाह दे वदार बैठे हो, नतीजा दे लगा सर चौ हला लियो मोहम्मद के घराने वफादारी जरूरी है। तुसा बेदार हो ते नतीजा देवना चाहना भजन मोहम्मद के घराने से वफादारी जरूरी है। तवज्जो, अगर
جنت میں جانا ہے عزاداری ضروری سبحان اللہ محمد کے گھرانے سے وفاداری ضروری ہے اگر جنت میں جانا ہے عزاداری ضروری ہے فقط کعبے کے چکر کاٹنے سے حج نہیں ہوتا وہاں بھی تین شیطانوں پہ سنگ بھارے سبحان اللہ کیا بات ہے بڑا سن بابا جی تھوڑی مولا دینے کی دوری امام حسین بادشاہ کس سے کمین دا محتاج نہ کرے اجازت ایک ایک دو قصیدے سنا لویے جی پڑو مل کے سلوات اچھی آواز دینے بابا جی بھائی تو کچھ چار تو پانچ سال پہلے ایک نعت پڑھی اور میرے کبیرا نے حکم کیتا ہے کہ بھائی سانو اج نعت سنا دے بڑی پرانی نعت میں جناب دے ذہن ذہن تک بھیجن لگا ایک صلوات مل کے اونچی آواز نال پڑھ لو سڈے بیراواں نعت لکھی زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا گل بڑی خوبصورت ہے گل چ شک کوئی نہیں کہ محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا نعت ذہن چ رکھنی ہے اے نعت بابا جی اپنے رنگ چ اپنے انداز چ جڑی پاک بتول دے پترا مینوں عطا کیتی ہے جناب دے ذہن ذہن تک بھیجن لگا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا نعت ذہن وچ رکھنی ہے جڑی پاک بتول دے پترا مینوں کلام عطا کیتا ہوں میں جناب دے ذہن ذہن تک بھیجن لگا صلوات پڑھو اچھی آواز نال زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا ذہن صدر رکھنی ہے زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا جان سڈ سنی برہمنات لکھی زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا بھائی جان سڈے پہ اعتراض کر دن ماتم کر دن بدت ہے گناہ ہے آمت نہ کہ بھائی جان اعتراض نہ کر گل میری غور دن ہو سن لے نشاں ماتم کے ہو جس پہ بدن میلا نہیں ہوتا نتیجہ دیوان لگا نشاہ ماتم کے ہوں جس پر بدن میلا نہیں ہوتا نشاہ ماتم کے ہوں جس پر بدن میلا نہیں ہوتا فرد ثانی جناب سے ذہین ذہن تک بھیجن لگا بابا جی پہلے بندے تو لے کے آخری بندے تک دعوت فکر دے رہا ہوں سرچاؤ نتیجہ دینا لگا بھائی جان نشاہ ماتم کے ہوں جس پر بدن میلا نہیں ہوتا توجہ نشاں ماتم کے ہاں جس پہ بدن میلا نہیں ہوتا اگر ناد علی لکھ دیں کفن میلا نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ
सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। मैं नतीजा देवा लगा भाईजान निशा मातम के हो जिस पर बदन मैला नहीं होता। आवाज तक क्या है ड्यूटियां मौला दियां चार तो पांच जगह दे शरब ये पढ़ना असा भी इंसान आ थक वेंदे आ सफरां दियां थकावट हैं पढ़ाई दियां भी थकावट हैं तुसा मेरे नाल सफर करना है। मैं नतीजा देवन लगा भाई जान निशा मातम के हां जिस पे बदन मैला नहीं होता। देखना मेरे पास निशा मातम जिस पे बदन मैला नहीं होता। अगर ना दे अलिए लिख दे कफन मैला नहीं। अगर ना दे अलिए लिख दे कफन मैला नहीं होता। निशा मातम के हों जिस पर बदन मैला नहीं होता। बार बार आज से मैला नहीं होता। रेपिटिशन है रदीफ है बार बार आम है मैला नहीं होता। भाईजान अल्लाहू अल्लाहू धन्यवाद अल्लाहू दी तस्वीर करता पे है। भाईजान आ दिन में दसा अल्लाह को तू ब्रेक नहीं मिल सकता। अल्लाह तक पहुंचने का वसीला क्या है। आ दिन में दसा ब्रेक कुबरिया नहीं मिल सकता। अल्लाह तक पहुंचने का वसीला केड़ा है। पहले बंदे तो लेके आखिरी बंदे तक नहाय तवज्जो दा तालिबा दावत फिक्र दे रहे भाईजान सरचाओ ते नतीजा देवन लगा। विलाए मुतजा से ही सुनो बंदा हलाली है नतीजा देने लगा। विलाए मुतजा से सुनो बंदा हलाली है। अली का प्यार हो जिसमें वो मन महला नहीं। सुभान अल्लाह बड़ा सोहना इस्तकबाल कीता है। अली दी दी सलामत रखी सिवे गम में शबीर वो दुनिया में कोई गम ना वे। निशा मातम के हूँ जिस पर बदन मैला नहीं होता। अगर ना दे अली लिख दे कफन मैला नहीं होता। विलाए मुर्तजा से ही सुनो बंदा हलाली है। अली का प्यार जिस हो जिसमें बदन मैला वो मन मैला नहीं होता। अच्छा इतराज एक होर कीता है कि सोटी ते काला कपड़ा पाउंदे ने चांदन मौला गाजी का निशान कपड़े की पूजा कर दें सोटी ते काला कपड़ा पा के आंदन गाजी का निशान है। उस तो मदद मंग दें मौला गाजी साड़ियाँ हाजत पूरियाँ कर। मौला गाजी साकू पुत्र दे मौला गाजी साकू औलाद दे मौला गाजी साकू दौलत दे मौला गाजी साकू इज्जत इज्जत शोहरत दे। आंदन सोटी ते काला कपड़ा पा के कपड़े की पूजा कर दें कपड़े को मदद मंग दें। मैं क्या भिरा इतराज न कर गल मेरी गौर दे नाल सुन लै गल मेरी गौर दे नाल सुन लै एतराज न कर। आपने मैं दसा मौला गाजी के आलम की अजमत क्या है मौला गाजी के निशान का मकाम क्या है। एक सलवात बड़ो ची आवाज नाल की मसला है तकलीफ न समझो तो बलंतर सलवात पढ़ो। आंदन सोटी ते काला कपड़ा पा के कपड़े की पूजा कर दें कपड़े तो मदद मंग दें। मौला गाजी साड़ियाँ दुआवां पूरियां कर। मौला गाजी साड़ियाँ हाजत पूरियां कर। और मैं क्या भिरा एतराज बार बार न मेरे नल कर। आदन मैं दसा अलमा वाले की अजमत क्या है मौला गाजी के निशान की अजमत क्या है केड़ियाँ शाना का मालिक है मेरा मौला गाजी। मेरे गाजी के परचम का जहां साया भी पड़ जाए घरां दे उत्ते मौला दे निशान दावत फिकर दे रहे हैं जिन्हां ने घरां दे उत्ते बाबुल हवा एक बात छदलम लाए ओ बेदार होवे नतीजा देने लगा भाईजान। मेरे गाजी के परचम का जहां साया भी पड़ जाए वो भारत तो क्या
है उस दर का सहन मैला नहीं। सुभान सुभान वो घर तो क्या है उस घर का सहन मैला नहीं होता। चाचू जी बिल्कुल अदब बिल्कुल अदब दे बड़े हुए लफज जनाब दिया झोलियां खराब खुले ईमान के बाप का तस्कर कसीदा उस्ताद मोहतरम चौधरी इजाज हुसैन झंडवी साहब का लिखा हुआ कसीदा जनाब की नजर करना चाहना। आज दा उन्वान है निगेबानी रिसालत सरकारे इमरान पाक अली दे पाक बाबे दा तारुफ सुनावा प्यार कर इमरान से ये तो वली का बाप है। बेदार होया जी कदरदान पे पढ़दा प्यार कर इमरान से ये तो वली का बाप है और खुद सरापा नूर है नूरे जली का बाप है। ए हद सलामत रहन जी तवज्जो दे तालिबा बुजुर्गो प्यार कर इमरान से ये तो वली का बाप है खुद सरापा नूर है नूरे जली का बाप है और अबू तालिब के बारे में क्या ये नहीं काफी है खुदा जैसा अली और ये अली का बाप है। है खुदा जैसा अली और ये अली का बाप है। अच्छा बड़े लोग तशरीफ फरमाओ तो समझ मैं लगता कुछ थोड़े जन आँदी पी है तो पाक अली तो बाबे का तारुफ सुनावा लगा नाल मैं तुम्हें एक वड्डी गल दस देवां उस जुबान का कोई फायदा नहीं जी उमर अकमल के छक्के ते बोले ते आले इमरान के जिक्र च ना बोले इमाम हुसैन बादशाह के जिक्र च बोलने बंदे की इज्जत बेशक बड़ा सलवाद जी उची आवाज जिस शख्स को इमरान का इरफान नहीं है अदब के जुमले जिस शख्स को इमरान का इरफान नहीं है ईमान की कसम साहेब ईमान नहीं है। अल्लाह अकबर सुभान सुभान अल्लाह। जिस शख्स को इमरान का इरफान नहीं है ईमान की कसम साहेब ईमान नहीं है और जो हजरत इमरान के ईमान पे करे शक हैवान से बदतर है वो इंसान नहीं है। हैवान से बदतर है वो इंसान नहीं है। सलवात पढ़ो तो मैं कसीदा शुरू कर तकलीफ ना समझो तो बुलंद तर सलवात पढ़ लो ना हे इजाजत जी पढ़िए कसीदा बड़ा खूबसूरत कसीदा अदब दे बड़े हुए जुमले जनाब दियां झोलियां च खराब पावन लगा एक सलवात पढ़ लो उची आवाज दे नाल आ कुल्ले ईमान के बाप का तज़करा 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 कुल्ले बिल्कुल अदबी ज़ाकरी जनाब ने झोली खराब पाने लगा तवज्जो ते नतीजा देवा लगा ईमान के बाप का तज़करा ऐन इस्लाम है ऐन ईमान है। सारे जवाब देवो कलंदर किबरी आवाज सदा कुत्ता मिंबर इमाम हुसैन बाद सदा खड़के अली दे बाबे दी अज़मत सुनावन लगा भाई जान कुल ईमान के बाप का तज़करा कुल ईमान जदा समझ पियो
कसीदे तुहाडे वास्ते ने पूरा पंडाल ना बोले मैनू कोई परवाह नहीं बड़ी दादी पाक बतूल दे पुत्रां दा वाही है कराची तो लैके खैबर तक मैं मजे सपड़िया पाक बतूल दे पुत्रां मिंबर अदा कीता तेरा दाद मिली है तुसीं बोलना बोलो नहीं बोलना ना बोलो चाचू जी नहायत तवज्जो दा तालिबा अली दे बाबे दी मैं सुणावन लगे शाह जी पहले बंदे तो लैके आखिरी बंदे तक दावत फिक्र दे रहा बाप का तस्करा ऐन इस्लाम है ऐन ईमान है कुल ईमान के बाप का तस्करा ऐन इस्लाम है ऐन ईमान है कुल है कुछ मुसलमान कहते हैं काफे है वो कुछ तवज्जो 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 काफे है वो काफिरों ने कहा वो मुसलमान थोड़ी क्या बात है तू पहले कुरान पढ़ा कहे फिर लफ्ज़े इमरान पढ़ा नतीजा देवन लगा वाजिबुल एहतराम मौला दे बड़े सोहने मदा खान तशरीफ फरमाएं इंतजार नहीं करवाना बड़ी जल्दी दे नाल थोड़ियां सोचा तो पहले मिंबर छड़ देना है तू पहले कुरान पढ़ा कहे फिर लफ्ज़े इमरान पढ़ा कहे आज से फितरत का पहला मुसव्वे है वो सुलब इस्मत का नूर मुसाफे है वो पढ़ा कर नतीजा देवन लगा सर जाओ अली दे बाबे दी अज़मत सुनावन लगा भाई जान आज से फितरत का पहला मुसव्वे है वो सुलब इस्मत का नूर मुसाफे है वो सुलब इस्मत तवज्जो मुसाफे है वो मुस्तफा की मवादत कज़ा की है वो फिर भी दुनिया ये कहते है काफे है वो जिसके इसमें गिरामी पे कुरान में तवज्जो तवज्जो गिरामी पे कुरान में आज भी सूरह आल इमरान सुभान अल्लाह जी इस कसीदे दे पांच शेर ने लेकिन मैं एक शेर सुना के मिंबर अपने वाजिबुल एहतराम नु देवा जिंदगी रे बाकी मुड़ तुहानू कसीदा मुकम्मल सुने सां भाईजान पहले सुनिए बाप है किसका अल्लाह अकबर जिन मां दी झोलियां च अदादारी करदे हो जिन मां दी झोलियां च मातमे हुसैन कीता है सर जाओ अली दे बाबे दी अज़मत सुनावन लगे भाईजान पहले सुन ये बाप है किसका फिर बतला मैयार तू इसका लगाओ सर जाओ हलालियो पहले सुन ये बाप है किसका फिर बदला मैया तू
इसका एक एक लफ्ज कीमती है भाईजान, कायनात की कीमत है शेर, एक एक लफ्ज पे गौर करनी है, मेरे एक एक लफ्ज के नाल सफर करना है। पहले सुन ये बाप है किसका, फिर बतलाओ मैयार तू इसका, इसका पहलू बदलना इबादत बनी, इसके दाम को छू के तहारा चले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेर मुकम्मल करके मिंबर पे छुड़े ना भाईजान। पहले सुन ये बाप है किसका, फिर बतलाओ मैया तू इसका, नतीजा देव लगा ली दे बाबी दी अजमत सुनावन लगा। पहले सुन ये बाप है किसका, फिर बतलाओ मैया और तू इसका, इसका पहलो बदलना इबादत बनी, इसके धाम को छू के तारा चले, इसके धाम देव लगा नतीजा दे चले। मेरा मौला सा जहां का वली, एक अल्लाह अली एक बंदा, तवज्जो, जिसके बेटे को लोगों ने अल्लाह कहा, नतीजा देने लगा बेदार हो गए, अल्लाह कहा, पूछ खालिक से वो कैसा इंसान है। जिंदगी होवे हयाती होवे। तू है जिसको मानने वाला, आखिरी शेर से मिंबर बिरा दे हवाले। तू है जिसको मुसाय मेरा बिरा पड़ सी मानने वाला, उसने इस इस्लाम को पाला। तू है जिसको मानने वाला, उसने इस इस्लाम को पाला, कि मैं भाईजान कुछ रसूलों से भेजे इसका रुतबा भड़ा, खुद मोहम्मद ने भी जिसका कलमा पढ़ा। जिंदगी होवे हयाती होवे, नतीजा देने लगा भाईजान। तू है जिसको मानने वाला, उसने इस इस्लाम को पाला, कुछ रसूलों से भेजे इसका रुतबा बड़ा, खुद मोहम्मद भी जिसका कलमा पढ़ा, खुद मोहम्मद भी जिसका कलमा पढ़ा, जिसके पहलू में इस्लाम पलता रहा, और उंगली पकड़ के मोहम्मद चला, आयतों की जमीन जिसके आगोश है, तवज्जो तवज्जो तवज्जो, जिसके आगोश है फख्र तत्हीर, जिसका दामान है अली ला।